मेरा नाम शुभी है। मैं आज अपने क्राफ्ट हाउस से आपके लिए ये सरप्राइज लाई हूँ। ये एक फ्लैमिंगो जो देखने में बहुत क्यूट लगता है और आप इसे डिफरेंट तरीके से डेकोरेट भी कर सकते हैं। इसे बनाने के लिए हमें ये मटेरियल्स चाहिए। पेपर, पिंक कलर के एक ओल्ड शादी का कार्ड, गुगली आइज, मोती। ये मोती मेरे मम्मा के ब्रेसलेट से टूट गए थे तो वो मैंने संभाल के रखे थे, जैसे मैं इसे कोई क्राफ्ट में यूज़ कर सकूँ। एक हार्ट का कटर, फेविकॉल, ये एक पेपर थ्रेड है, या आपके पास अगर पेपर थ्रेड नहीं है तो आप वाइट या पिंक कलर की ऊन भी यूज़ कर सकते हैं। सीजर, ब्लैक स्केच पेन, पेंसिल। हाँ चलो शुरू करते हैं। तो एक और शादी का कार्ड लेंगे, उसे टर्न करेंगे, फिर ये सर्कल का पैलेट लेंगे, इससे सर्कल एक ड्रॉ करेंगे। अगर आपके पास ये सर्कल का पैलेट नहीं है तो आप ये कॉइन से भी बना सकते हैं इसका सर्कल। इसका एच से ड्रॉ करेंगे, इसकी पीक है। तो इसकी ये बॉडी बन गई है। अब इसकी हम टेल बनाएंगे। तो अब ये दोनों ड्रॉ हो गए, कुछ ऐसे दिखेंगे। अब हम इसे कट करेंगे। तो ये हमारे फ्लेमिंगो की बॉडी और ये टेल कट के कुछ ऐसी दिखेंगी। तो आप अब इसे ड्रॉ कर सकते हैं इजीली पेपर पे रख के। तो फिर हमें फ्लेमिंगो को बनाने के लिए इसके लिए सर्कल्स काटने पड़ेंगे, 8 सर्कल्स। आप कोई भी बाउल ले सकते हैं या कोई भी बॉटल की कैप ले सकते हैं। तो इस तरह से मैंने सब ड्रॉ कर लिए हैं, फ्लेमिंगो की बॉडी और टेल और 8 सर्कल्स। अब हम इसे कट करेंगे। मैंने ये सब कट कर लिए हैं। तो अब हमें इसको पेस्ट करना है। इसे ऐसे सर्कल को फोल्ड करेंगे हाफ में। सब सर्कल्स को आप फोल्ड कर लीजिए। इस तरह से मैंने सब सर्कल्स फोल्ड कर लिए हैं। अब हमें इसे एक के ऊपर एक चिपकाना है। इसे ऐसे करके ऐसे से पेस्ट कर देंगे।
4 सर्कल्स चिपकाने के बाद इस टेल को ऐसे लगा देंगे। फिर वापस 4 सर्कल्स चिपकाना स्टार्ट कर देंगे। अब हम लास्ट का सर्कल चिपकाएंगे। तो ये हमने इधर टेल चिपका दी थी 4 सर्कल्स के बाद। तो हमने ये लास्ट सर्कल चिपका लिया है। तो फिर हम इसे सुई तक इसकी बॉडी तैयार करेंगे। इसकी बीक पे ब्लैक स्केच पेन चलाएंगे। इसी तरह से हम पीछे भी कर लेंगे। तो हमने पीछे और आगे और पीछे दोनों तरफ से इसकी बीक तैयार कर ली है। अब हम इसकी आईज चिपकाएंगे, गूगली आईज। तो गूगली आईज ले लेंगे, यहाँ पे बीच में फेविकॉल लगाएंगे। इसी तरह से हम पीछे भी गूगली आईज चिपका देंगे। इस तरह से फ्लैमिंगो तैयार है। और हमारी टेल भी सूख चुकी है। तो इसके लिए हमें एक लॉन्ग पेपर थ्रेड चाहिए। उसे हम हाफ फोल्ड कर लेंगे और फिर फेविकॉल लगाएंगे इधर। तो फेविकॉल लगाएंगे उसके हुक के हिसाब से इधर ऐसे करके इसके वन साइड ये तो ये अब हम इसके पैर में ये 2 मोतीज डालेंगे। दोनों पैर में मोती डाल देंगे। फिर मैंने ये 4 हार्ट कट कर लिए थे कटर से। तो हम इस पे एक सीधी लाइन लगा देंगे फेविकॉल की। ये चिपकाएंगे। फिर दूसरा हार्ट इसके ऊपर। ऐसी दूसरे लेग पे करना है। एक लाइन फेविकॉल की, फिर
थ्रेड, फिर ये दूसरा हाथ और फिर पेस्ट होना चाहिए। और फिर इसके मोती नीचे ले लीजिए। मोती डालने से ये थ्रेड इसका सीधा रहता है, इसके लिए मैंने ये मोती यूज़ किया है। तो फिर आपका ये फ्लेमिंगो तैयार। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और नीचे दिए बेल आइकन पे क्लिक कीजिए। तब तक के लिए बाय।